हेलो गाइस, वेलकम टू ऑल ऑफ यू ऑन आवर चैनल ऑल स्कूल्स कॉलेजेस। आज की वीडियो में मैं प्रिंस चौधरी आपसे बात करूंगा एक ऐसे कोर्स के बारे में जिसके बारे में आप लोग जानने के लिए बेताबी से इंतजार कर रहे हैं। आज इस कोर्स की वीडियो में आपके लिए लेकर के आ गया हूं, तो गाइस पूरी वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। गाइस, इस कोर्स का नाम है BSc इन मेडिकल रेडियोलॉजिकल कोर्स। गाइस, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस कोर्स का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, क्या फी स्ट्रक्चर है इस कोर्स का, आपकी सैलरी ट्रेंड क्या होगी आफ्टर कंप्लीटिंग दिस कोर्स, और कौन कौन सी कंपनीज हैं जो आपको हायर कर लेंगी आफ्टर कंप्लीटिंग दिस कोर्स। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं। नो अबाउट दिस कोर्स। BSc इन मेडिकल रेडियोलॉजिक टेक्नोलॉजी इज एन अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम ऑफर्ड बाय अमृता सेंटर फॉर अलाइड हेल्थ साइंसेज। दिस ब्रांच ऑफ अलाइड हेल्थ साइंस डील्स विद द use of sophisticated technology in medical imaging and cancer treatment. It has various sub-specialties such as radiology, radiotherapy and nuclear medicine. Students of this program are taught human anatomy, physiology, biochemistry, general physics and electronics. Guys, baat kar lete hain ki eligibility criteria kya hoga for doing this course. The basic eligibility criteria for admission to this course is a 10+2 or similar qualification from any recognized educational board with physics, chemistry and mathematics as main subjects. Some institutes require a minimum aggregate score of 50% or you have relaxation if you are SC/ST. Some reputed institutes conduct an entrance examination for admission also. Guys, बात करते हैं कौन कौन से कॉमन एंट्रेंस एग्जाम्स हैं जिनको देने के बाद आप इस कोर्स को कर सकते हैं। दैट इज ऑल इंडिया इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्जामिनेशन, ऑल इंडिया कॉमन एंट्रेंस टेस्ट, जेईई मेन एंट्रेंस एग्जामिनेशन, इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्जाम, उत्तर प्रदेश स्टेट एंट्रेंस एग्जाम, AMIE एंट्रेंस एग्जाम, AMIETE एंट्रेंस एग्जाम, DCE CEE एंट्रेंस एग्जाम, BITSET एंट्रेंस एग्जाम, BIHER entrance exam, NIT entrance exam, VIT EEE engineering entrance examination and many more. Guys, और भी बहुत सारे entrance examinations हैं जिनके बारे में अगर आप जानना चाहते हैं कि आपके स्टेट के अकॉर्डिंग कौन सा entrance exam available है, तो आप हमारी वेबसाइट पे जाकर के भी वो सब कुछ देख सकते हैं। हमारी वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, allschoolscolleges.com। Guys, वेबसाइट पे जाना ना भूलें। अगर आपको किसी भी कोर्स के बारे में जाना है तो भी आप हमारी वेबसाइट पे जा करके उस कोर्स के बारे में पता कर सकते हैं। चलिए गाइस, इसी कोर्स की कोर्स हाइलाइट्स को देख लेते हैं। द लेवल ऑफ दिस कोर्स इज सर्टिफिकेट कोर्स, ड्यूरेशन ऑफ दिस कोर्स इज 3 years एंड 6 months इंटर्नशिप, एग्जामिनेशन टाइम इज सेमेस्टर सिस्टम और ईयर वाइज, एलिजिबिलिटी जो मैंने आपको बता ही दी है 10+2 विद 50% मार्क्स इन एज अ साइंस सब्जेक्ट, और एडमिशन प्रोसेस इज मेरिट बेस्ड और एंट्रेंस टेस्ट। Course fee is approx 45,000 per semester, that is approx 3 to 20 lakh per annum. Employment area, that is HLL Life Care Limited, Fortis Hospital, Max Healthcare, Metro Hospital, Holy Family Hospital, Sir Gangaram Hospital, Sant Parmanand Hospital, Maharaja Agarsen Hospital, etc. Guys, job profiles, that is a medical advisor, lead medical image analysis scientist, marketing executive, X-ray technician, imaging research assistant manager, radiographer, area sales manager, among others. Guys, क्या क्या required skill sets होने चाहिए for doing this course? An analytical mind and eye for detail and good observational skills. A keen interest in anatomy, physiology and pathology. A good understanding of general medicine and surgery. Manual dexterity for certain roles. Good clinical knowledge across all specialties. Good organizational ability and ability to manage a busy role. The ability to work well in a team and to manage others effectively. Excellent verbal communication skills to deal with patients and colleagues. Excellent written communication skills for accurate report writing. Guys, baat karte hain ki aapka syllabus kya hoga. So guys, जैसा कि मैंने आपको आपकी स्क्रीन पर दिखा रखा है कि आपका फर्स्ट सेमेस्टर से लेकर के सिक्स्थ सेमेस्टर तक का सिलेबस क्या होने वाला है, तो गाइस आप वीडियो पॉज कर लीजिए और अपना सिलेबस अच्छे से पढ़ लीजिए कि सेमेस्टर वन से लेकर के सेमेस्टर सिक्स तक का सिलेबस आपका क्या क्या होने वाला है। गाइस, बात करते हैं एम्प्लॉयमेंट एरियाज की।
जहां पे आप जॉब कर सकते हैं, दैट इज गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स, प्राइवेट हॉस्पिटल्स, पब्लिक हेल्थ सेंटर्स, डायग्नोस्टिक लैब्स, नर्सिंग होम्स एंड मेनी मोर। गाइस, वैसे तो बहुत सारी कंपनीज अवेलेबल है इंडिया में जो आपको हायर कर सकती है आफ्टर कंप्लीटिंग दिस कोर्स। इन्हीं में से मैं कुछ नाम आपके लिए लेकर के आ रहा हूँ। द वेरी फर्स्ट नेम इज उपला रीजनल मेडिकल सेंटर, अपोलो हॉस्पिटल, फोर्टिस हॉस्पिटल, एम्स, लीलावती हॉस्पिटल एंड टाटा मेमोरियल सेंटर। और भी बहुत सारी कंपनीज है गाइस, अगर आप उनके बारे में जानना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट पे आके कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन गाइस मिल जाएगी किसी भी कोर्स के बारे में। गाइस, बात करते हैं सैलरी ट्रेंड के बारे में। तो गाइस, ये डिपेंड करता है कि आप कौन सी कंपनी में जॉब करते हैं। सबसे पहली बात, ये डिपेंड करता है उस चीज के ऊपर कि आप कौन सी कंपनी में जॉब करते हैं, एंड द सेकंड थिंग कि आपकी जॉब प्रोफाइल क्या है, आपका एक्सपीरियंस कितना है, उन बेसिस पे आपको सैलरी प्रोवाइड की जाती है। वैसे तो मैं आपको अप्रोक्स सैलरी बता रहा हूँ, ये नहीं है कि मतलब आपको इतनी सैलरी मिलेगी ही मिलेगी। ये हमारा कुछ डाटा है जो हमने आपको अप्रोक्सीमेट सैलरी आपको बताया है। तो ये होती है आपकी जॉब प्रोफाइल और कंपनी के अकॉर्डिंग। तो गाइस, अगर आप एक मेडिकल एडवाइजर बनते हैं तो आपकी मिनिमम सैलरी 3.6 लाख टू मैक्सिमम 6 लाख पर एनम तक हो सकती है। गाइस, अगर आप एक लीड मेडिकल इमेज एनालिसिस साइंटिस्ट बनते हैं तो आपकी मिनिमम सैलरी 6 लाख टू मैक्सिमम 10 लाख पर एनम तक हो सकती है। अगर आप एक मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव बनते हैं तो आपकी मिनिमम सैलरी 3.6 लाख टू 6 लाख पर एनम तक हो सकती है। अगर आप एक्सरे टेक्नीशियन बनते हैं तो आपकी मिनिमम सैलरी 2 लाख टू 4 लाख पर एनम तक हो सकती है। अगर आप एक रेडियोग्राफर बनते हैं तो आपकी मिनिमम सैलरी 3.6 लाख टू मैक्सिमम 6 लाख पर एनम तक हो सकती है। गाइस, ये सारा सैलरी का डाटा हमने एक ग्राफ के थ्रू आपको समझाने की कोशिश करी है। गाइस, अगर आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी, कोई भी डाउट हो अबाउट दिस कोर्स और अबाउट एनी कोर्स, और आप चाहते हैं कि एडमिशन कैसे लें इस कोर्स में, तो आप हमें हमारी वेबसाइट पे आकर के कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। वहां पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन 24/7 आप अपना क्वेश्चन वहां पे आके पूछ सकते हैं। हमारे काउंसलर्स उनका आंसर आपको दे देंगे। और अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है किसी भी कोर्स में या फिर एडमिशन लेने में, तो आप हमारी वेबसाइट पे आके कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। टिल देन, बाय बाय। मैं प्रिंस चौधरी आपको मिलूंगा और एक ऐसे ही नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तो आप ऑल स्कूल्स कॉलेजेस के चैनल को गाइस सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि यहाँ पे आपको ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हमेशा मिलती रहेंगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो गाइस, स्टे ट्यून्ड।